हेलो गाइस, मिस्टर मैकेनिक में आपका स्वागत है। आप देख सकते हो मेरे पास निंजा 300 है, जिसका मुझे फोक ऑयल सील चेंज करना था और आगे का फोक मैंने खोल दिया है अभी जस्ट। अभी मैं इसका फोक निकालूंगा और ऑयल सील चेंज करूंगा। आप देख सकते हैं इसका ही मैंने सोकअप निकाला था, तो अभी फिटिंग हो चुका है सोकअप सर। और अब मैं इसका देख सकते हो यहाँ पे एक 12 का बोल्ट इसको लूज करके अब मैं इसका फोक यहाँ पे एक 8 नंबर की लिंकी लगती है जो यहाँ पे आप देख सकते हो, ये लूज किया है मैंने। अभी ये फोक पाइप पकड़ के मैं इसको आराम से प्रेस कर करके इसको अभी मैं निकालने वाला हूँ। आप देख सकते हो तो ये निकल चुका है। सो गाइस, जैसे कि आप देख सकते हो ये पाइप निकाला है मैंने और इसकी ऑयल सील कट गई है पूरी। ये देख सकते हो यहाँ पे कितना ऑयल निकला हुआ है। तो अभी मैं तो अभी काम स्टार्ट हो रहा है। आप देख सकते हो यहाँ पे गैस कवर है जो ये निकल गया है। गैस कवर ये निकला। उसके बाद में यहाँ पर आप देख सकते हो एक लॉक लगा हुआ है। ये लॉक लगने के निकलने के बाद ही ऑयल सील निकलेगा। तो जैसे कि आप देख सकते हो इसके अंदर एक लॉक है। ये लॉक निकलने के बाद ये निकलेगा, तो मैं इसे प्रेस करने के लिए अभी प्रेस करता हूँ। सो गाइस, आप देख सकते हो ये लॉक निकल रहा है। तो इसके निकालने के बाद सो गाइस, आप देख सकते हो ये निकल गया है। अब मैं इसका ऑयल निकालूंगा, ऑयल से निकालूंगा। यहाँ पर रख दे रहा हूँ। देख सकते हैं इस वीडियो में। देख सकते हो आप, ये पाइप कटा हुआ है, पहले भी रिपेयर किया हुआ है किसी ने। तो यहाँ पर सारी पाइपें कटी हुई हैं, इसकी वजह से ऑयल लीकेज हो गया है। फिर भी मैं एक बार ऑयल सील डाल के देखता हूँ, कुछ दिन चल जाएगा तो अच्छा है। और यहाँ पर आप देख सकते हो पूरा लाइनिंग आ गया है इस पाइप में। आप देख सकते हो इधर लाइनिंग है, ये पतला लाइनिंग देखिए जो दिख रहा है, ये लाइनिंग आ गया है। और ऑयल सील जो कटी हुई है पाइप आप यहाँ देख सकते हो, ये पाइप पूरा घुमा के दिखा रहा हूँ मैं। ये देखो यहाँ पे स्क्रेच लगा हुआ है, इसकी वजह से ये पूरा पाइप लीकेज कर रहा है। तो मैं फटाफट ये ऑयल सील चेंज करता हूँ। अब देखिए, तो गाइस आप देख सकते हो
ये ऑयल सील मैंने निकाल दिया है और अब मैं दूसरा ऑयल सील इंस्टॉल करूँगा इसके अंदर। अब पाइप कट गई है, इसकी वजह से पूरा प्रॉब्लम हो रहा था। तो आप देखें मैं ऑयल सील कैसे डालता हूँ।